أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستو، میں ہوں محسن رضا اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز یوٹیوب چینل. جو دوست میری ویڈیو پہلی بار دیکھ رہے ہیں یا جو دوست نئے اس سیمسٹر کے اندر انرول ہوئے ہیں، میری ان تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ جلدی سے میرے چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو، چاہے وہ اسائنمنٹ سے ریلیٹڈ ہو چاہے وہ جی ڈی بی سے ریلیٹڈ ہو، آپ لوگوں کو اس کا نوٹیفیکیشن یا الرٹ مل سکے. دوستو میری جتنی بھی ویڈیوز ہوتی ہیں، چاہے وہ اسائنمنٹ کے سلوشن سے ریلیٹڈ ہوں، چاہے وہ آپ کے کوئز کے سلوشن سے ریلیٹڈ ہوں، چاہے وہ آپ کے جی ڈی بی کے سلوشن سے ریلیٹڈ ہوں، وہ صرف اور صرف آپ کو ایک آئیڈیا دینے کے لیے ہوتی ہیں، آپ کو سمجھانے کے لیے ہوتی ہیں کہ آپ نے اسائنمنٹ یا جی ڈی بی کیسے بنانا ہے. دوستو اس کے ساتھ ہی میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ میں نے ایک نیا چینل 24/7 ٹیچرز آن لائن ایڈوانس لرننگ کے نام سے شروع کیا ہے، جس کے اوپر میں نے کافی سارے جو آپ کے مشکل سبجیکٹ ہیں، جس میں فائنینشیل اکاؤنٹنگ ہے، فائنینشیل مینجمنٹ ہے، انٹروڈکشن ٹو پروگرامنگ ہے، سی پلس پلس ہے، HTML ہے، انٹروڈکشن ٹو کمپیوٹنگ ہے، ان سب کے میں نے لیکچرز ریکارڈ کر کے وہاں پہ رکھے ہیں. آپ لوگ اس چینل پہ جائیے اور وہاں پہ جو لیکچرز اویلیبل ہیں ان سے فائدہ اٹھائیے، اور فائدہ اٹھانے کے ساتھ ساتھ اس چینل کو بھی سبسکرائب کر کے ساتھ بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر لیں. دوستو اس چینل کا جو URL ہے وہ میں نے ڈسکرپشن میں بھی ایڈ کر دیا ہے اور اس ویڈیو کے اینڈ پر بھی آپ کو مل جائے گا، www.youtube.com/teachersonline4u. دوستو یہ تو کچھ میرے بارے میں تھا. آج کی یہ جو ہماری ویڈیو ہے وہ MKT501 مارکیٹنگ مینجمنٹ کی ہماری جو پہلی اسائنمنٹ آئی ہوئی ہے اس حوالے سے ہے. تو چلیے ہم لوگ سب سے پہلے دیکھ لیتے ہیں کہ اس اسائنمنٹ کی ریکوائرمنٹ کیا ہے. دوستو اس اسائنمنٹ کے اندر ہمیں ایک کیس دیا گیا ہے. کیس کیا ہے؟ موبائل فون مارکیٹ ان پاکستان ہیو ریئلی ڈیولپ ان پریویس ٹو ڈیکیڈز آر سو، دا بوم ان دا موبائل فون مارکیٹ ہیو بین کوائٹ فرام نیو کمپنیز انٹرنگ پاکستان ان دیئر پروڈکٹ آفرنگ، دا مارکیٹ ہیو سم ٹف کمپٹیشن ناٹ اونلی ان پاکستان بٹ across the globe. Chinese mobile have also changed the landscape of mobile phone market share. In the Pakistani market, according to the statistics of previous year, almost 40% of the market share result with the rest with Samsung. 40% کے جو شیئر ہیں وہ سیمسنگ کمپنی کے پاس ہیں. Thus it has been substantial market share along with wide distribution as well as variety of product and consistently available newer products. Samsung is followed by Huawei which hold the second highest share in the Pakistani market is almost 13.62%. کہ سب سے زیادہ شیئر جو ہیں وہ سیمسنگ کے پاس ہیں، اس کے بعد جو موسٹ سیکنڈ نمبر پہ آ رہا ہے وہ ہے ہمارے پاس ہواوے، جس کے پاس 13.62% کے مارکیٹ شیئر ہیں. ایون دو دا ڈفرنس بٹوین دا شیئر سیمسنگ اینڈ ہواوے از سگنیفیکنٹ، ہاؤ ایور سیمسنگ از فیسنگ ڈیکریزز ان اٹس مارکیٹ شیئر ڈیو ٹو رائزنگ شیئر آف کمپیٹیٹر اسپیشلی ہواوے. جو سیمسنگ کے شیئر ہیں وہ بیسیکلی گر رہے ہیں اور جو ہے ہواوے جو ہے وہ اوپر آ رہی ہے، اور سیمسنگ جو ہے وہ مارکیٹ شیئر ڈیکریز سچویشن کا سامنا کر رہی ہے. ابھی کیس جاری ہے. اوپو اینڈ کیو موبائل از آلسو پرومیننٹ نیم ان دا مارکیٹ ایز ویل، ہاؤ ایور دے ہیو لیس مارکیٹ شیئر 6-8% ریسپیکٹیولی اینڈ اسپینڈ لیس آن دیئر R&D وائل ناٹ گیٹنگ ان اینی ہیڈ بیٹل with the market giants. Apple being very popular in the American and some other developed countries, concentrate on selected few target market in Pakistan. They have narrow market segment with the tailored marketing mix for those segment. یہ ہمیں کیس دیا گیا اور یہ بتایا گیا ہے کہ سیمسنگ جو ہے وہ ٹاپ موسٹ برانڈ ہے اور آلموسٹ 40% آف دا شیئر جو ہیں وہ سیمسنگ کے پاس ہیں. اس کے بعد ہواوے دوسرے نمبر پہ آتی ہے، اس کے پاس 13% ہیں، اور اس کے بعد اوپو کیو موبائل کا نمبر ہے جس کے پاس 6-7% کے شیئر ہیں، اور ایٹ دا اینڈ ہمارے پاس ایپل موبائل فون ہے
इसके पास भी कुछ ना कुछ मार्केट शेयर है। अब हमने करना क्या है इसका, इसकी हमें दो रिक्वायरमेंट दी गई है। फर्स्ट में हमें कहा गया है, एज पर द प्रोवाइडेड सिनेरियो आइडेंटिफाई द टाइप्स ऑफ मार्केट डोमिनेंट स्ट्रेटजी बीइंग फॉलोड बाय द कंपनीज, कि कौन सी ऐसी डोमिनेंट स्ट्रेटजीज हैं जो ये कंपनीज फॉलो कर रही हैं। उसमें हमें सैमसंग के बारे में बतानी है, उसमें हमें हवावे के बारे में बतानी है, उसमें हमें क्यू मोबाइल के बारे में बतानी है, उसमें हमें ओप्पो के बारे में बतानी है, उसमें हमें एप्पल की बतानी है। इसके साथ ही हमारा जो सेकंड क्वेश्चन है दैट इज अबाउट द प्रोवाइडेड थ्री करेक्टरिस्टिक ऑफ सक्सेसफुल मार्केट नेचर, कि हमने मार्केट नेचर की तीन खसूसियात बतानी है। दोस्तों ये है हमारी असाइनमेंट मार्केटिंग मैनेजमेंट की। तो अब इसके सोल्यूशन की तरफ चलते हैं और इसमें देखें हमारे पास सबसे पहले जो है, मैं आपको बताता चलूं कि कुछ मार्केट डोमिनेंट स्ट्रेटजीज हैं, उसमें हमारे पास मार्केट लीडर है, मार्केट चैलेंजर है, मार्केट फॉलोअर है, मार्केट नीचर है। दोस्तों जो सैमसंग हमारी कंपनी है मोबाइल, वो मार्केट लीडर के अंदर फॉल कर रही है। अब उसकी हमने रीजंस भी बतानी है कि क्यों मार्केट लीडर है। अब यहाँ पे जो है वो उसकी डेफिनेशन दी हुई है, उस डेफिनेशन में से मैंने कुछ पॉइंट लिए हैं और फिर मैं साथ ही उनको एक्सप्लेन कर देता हूँ कि आपने उसको अपने अल्फाज में कैसे अपनी असाइनमेंट के अंदर फिट करना है और लिखना है। अब यहाँ पे जो पहली लाइन लिखी हुई है वो लिखी हुई है, द मार्केट लीडर इज डोमिनेंट इन इट्स इंडस्ट्री, कि सैमसंग जो है उसके पास 40% के शेयर हैं। इट मीन्स कि दे आर डोमिनेंट इन द इंडस्ट्री, वो डोमिनेंट पोजिशन है उनकी। So that's why we have selected Samsung as a marketing leader. It has some substantial market share and often extensive distribution arrangement with the retailers. और इसी के साथ साथ उनके जो retailers हैं वो भी extensive हैं और उनकी जो distribution network है it's too huge. वो बहुत बड़ा network है। तो ये इसकी सेकंड रीजन बन जाएगी। इट्स टिपिकली इज द इंडस्ट्री लीडर इन डेवलपिंग इनोवेटिव एंड न्यू बिजनेस मॉडल एंड न्यू प्रोडक्ट्स। यही कर रहा है सैमसंग, कि आए दिन आप सुनते होंगे कि उसका एक नया मॉडल जो है वो मार्केट के अंदर आ गया और एक नई प्रोडक्ट उसकी मार्केट के अंदर आ गई है, तो इसलिए भी मैंने इसको मार्केट लीडर सेलेक्ट किया है सैमसंग को। It sometimes has some market power in determining either prices or output. और कई बार ये होता है कि जो Samsung कंपनी है because of huge share उसको ये भी फैसला करना पड़ता है, वो डिटर्मिन करती है कि उसकी जो प्रोडक्ट है, उसकी जो आउटपुट है, उसकी प्राइस क्या वो रखेगी। Of the four dominant strategy, it have most flexible in crafting strategy, और ये ज्यादा flexible भी है। इस तरीके से दोस्तों हमने लिखना है कि ऊपर आपने Samsung कंपनी का देना है और नीचे ये बताना है कि this is falling in the market leader because of these reasons which I have discussed with you, जो मैंने आपके साथ अभी शेयर की है। The second company in the mobile market is Huawei. अब हमारे पास जो डोमिनेंट स्ट्रेटजीज हैं उसके अंदर एक स्ट्रेटजी है मार्केट चैलेंजर की। द हवावे कंपनी इज फॉलोइंग द मार्केट चैलेंजर डोमिनेंट स्ट्रेटजी, वो मार्केट चैलेंजर फॉलो कर रही है या उसके अंदर फॉल करती है, उसकी अब क्या वजह है। मार्केट चैलेंजर इज अ फर्म इन स्ट्रॉन्ग। अब हमारे केस के अंदर जो हमें केस बताया गया उसमें भी यही बताया गया कि हवावे इज द सेकेंड स्ट्रॉन्ग फर्म बट नॉट डोमिनेंट पोजिशन That is following an aggressive strategy to try and gain market share. और हमारे केस के अंदर भी यही बताया गया है कि हवावे इज ट्राइंग टू गेन मोर मार्केट शेयर देन द सैमसंग। वो यही कोशिश कर रही है कि सैमसंग से ज्यादा मार्केट शेयर कैप्चर करे और उसकी अभी जो पोजिशन है वो डोमिनेंट नहीं है, ये भी हमें उस केस के अंदर बताया गया। इट इज टिपिकली टारगेट द इंडस्ट्री लीडर, फॉर एग्जाम्पल पेप्सी टारगेट द कोक। बिल्कुल सेम ऐसे ही है कि जो हवावे है वो टारगेट कर रही है सैमसंग को। बट इट कुड ऑल्सो टारगेट स्मॉलर मोर वल्नरेबल कंपेटिटर। तो इस तरीके से दोस्तों हमने ये बताना है कि हवावे जो है एज अ मार्केट चैलेंजर
काम कर रही है या मार्केट चैलेंजर के अंदर फॉल कर रही है। उसके बाद जो हमारी थर्ड पे बारी आ जाती है वो है क्यू मोबाइल एंड ओप्पो मोबाइल मार्केट। अब इसका जो है वो मैंने मार्केट फॉलोवर लगाया है कि ये मार्केट फॉलोवर है बेसिकली। अब मार्केट फॉलोवर की भी आगे कई उसके अंदर पॉइंट्स हैं जो डिस्कस करने वाले हैं। अब यहां पे मार्केट फॉलोवर इज अ फर्म दैट इज स्ट्रॉन्ग बट नॉट डोमिनेंट पोजिशन इन द मार्केट। इनकी भी मार्केट के अंदर कोई डोमिनेंट पोजिशन नहीं होती बट हैव नो एक्सपेंसिव आर एंड डी फेलियर। और इनके जो ज्यादातर अखराजात हैं वो आर एंड डी के ऊपर होते हैं और वो फेल हो जाते हैं ड्यू टू दिस मोबाइल फोन कंपनी इज फॉलोइंग द मार्केट फॉलोअर। द कंपनी हैव नो रिस्क ऑफ बैड बिजनेस मॉडल। और इस कंपनी को कोई रिस्क नहीं होता कि अगर उनका जो मॉडल है वो बैड हो जाए या खत्म हो जाए। आपने देखा ही होगा कि क्यू मोबाइल के जो मॉडल्स हैं जब वो बनाते हैं तो वो एस्टेब्लिश हो ही जाते हैं और उन्हें कोई रिस्क फैक्टर नहीं होता। द कंपनी हैव बेस्ट मार्केटिंग प्रैक्टिसेस इन द मार्केट। और इनकी बेस्ट प्रैक्टिसेस होती हैं आप जब भी देखेंगे जिस बंदे के पास उसके पास या तो ओप्पो का मोबाइल होगा या क्यू का मोबाइल होगा क्योंकि उनकी प्रैक्टिसेस बेस्ट हैं। दे आर ऑफरिंग एक्सटेंसिव सर्विसेज टू देयर कस्टमर। वो एक्सटेंसिव सर्विसेज दे रहे हैं। दे आर प्रोवाइडिंग द वैरायटी ऑफ मोबाइल फोन मॉडल। डिफरेंट आपको उसके फीचर्स मिल जाएंगे। अगर आप ओप्पो को लेते हैं तो उसका बैटरी टाइम भी बहुत अच्छा है। उसका जो आपका कैमरे का रिजल्ट है वो भी अच्छा है। लेकिन सैमसंग के मुकाबले में या हवावे के मुकाबले में तो हम नहीं कह सकते। लेकिन एज कम्पेयर टू द अदर मोबाइल जैसे वीवो है या आपके पास क्यू मोबाइल है उनसे बहुत अच्छा है। और अगर हम प्राइस को देखें तो इट्स टू मच चीपर देन द सैमसंग एंड एप्पल एंड अदर हाई ब्रांड। उनसे बहुत कम है। तो इस वजह से ये मार्केट फॉलोवर कह रहे हैं। The company has already established their position in the market। और ऐसी जो कंपनियां हैं जो ऐसे क्यू मोबाइल है ओप्पो मोबाइल है ये है, अपनी ऑलरेडी पोजिशन मार्केट के अंदर डिवेलप कर चुके हैं। इस वजह से भी हम इसको मार्केट फॉलोवर कह रहे हैं। अब हमारे पास जो लास्ट मोबाइल की कैटेगरी बचती है वो है एप्पल। एप्पल को यहां पे वैसे तो लिखा हुआ है मार्केट फॉलोवर लेकिन इसका एक्चुअल जो है वो मार्केट नीचर था। तो यहां पे गलती से वो मार्केट फॉलोवर आ गया तो आपने इसका मार्केट नेचर लिखना है। इन दिस नेचर स्ट्रेटेजी फर्म कंसंट्रेट ऑन द सिलेक्टेड फ्यू मार्केट। ये हमें उस पैराग्राफ के अंदर भी बता दिया गया है कि एप्पल हैव कंसंट्रेट ऑन द सिलेक्टिव मार्केट पाकिस्तानी मार्केट। तो इसलिए हम इसको नेचर लगा रहे हैं। इट इज ऑल्सो कॉल्ड फोकस स्ट्रेटेजी। इसको फोकस स्ट्रेटेजी भी कहते हैं। इट इज होप्ड दैट फोकसिंग समथिंग मार्केटिंग एफर्ट कि आप किसी एक चीज के ऊपर फोकस करें और फिर कामयाब होते चले जाएं। तो एप्पल जो है वो उसने भी इसी चीज को फोकस किया हुआ है। और दे आर प्रोवाइडिंग हाई क्वालिटी फीचर्स मोबाइल फोन टू देयर कस्टमर। वो हाई फीचर्स मोबाइल फोन अपने कस्टमर को प्रोवाइड कर रहे हैं। एंड टेलरिंग योर मार्केटिंग मिक्स टू दीज स्पेशलाइज्ड मार्केट यू कैन बेटर मीट द नीड्स ऑफ द टारगेट मार्केट। वो जो उन्होंने मार्केट टारगेट की होती है उसकी जो जरूरत होती है उसके मुताबिक वो अपनी प्रोडक्ट्स को लॉन्च करते रहते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से जो है मैंने आपको पहले सैमसंग का बताया कि दे आर फॉलोइंग इन द मार्केट लीडर डोमिनेंट स्ट्रेटेजी। उसके बाद आपको हवावे का बताया कि वो मार्केट चैलेंजर के अंदर फॉल कर रहा है। फिर उसकी नुकात बताए कि वो क्यों मार्केट चैलेंजर है। उसके बाद फिर हमने क्यू मोबाइल और ओप्पो मोबाइल की बात की और मैंने ये बताया कि ये मार्केट फॉलोवर हैं। और उसके बाद लास्ट में जो है एप्पल मोबाइल की बात की और इसका मैंने मार्केट नीचर लगाया। तो इस तरीके से दोस्तों हमारा जो क्वेश्चन नंबर 1 है वो सॉल्व हो जाता है। अब बारी आती है हमारे क्वेश्चन नंबर 2 की। 2 में हमसे यह पूछा गया है कि आपने 3 करेक्टरिस्टिक ऑफ मार्केट नेचर बतानी है। अब उसके सोल्यूशन की तरफ चलते हैं। यहां पे मैंने जो है सिर्फ पॉइंट्स लिख दिए हैं। आपने जो है विद द हेल्प ऑफ दीज पॉइंट्स आपने उनकी डिटेल बतानी है। यहां पे जो सबसे पहला पॉइंट है वो है फोकस स्ट्रेटजी। कि मार्केट नेचर की एक खास बात यह है कि दे आर फॉलोइंग द फोकस स्ट्रेटजी। वो एक फोकस स्ट्रेटजी को फॉलो कर रहे हैं जैसे कि एप्पल है। इंप्रूव देयर प्रोडक्ट्स टाइम टू टाइम। वो अपने प्रोडक्ट्स को इंप्रूव करते रहते हैं।
नॉट स्पेंड ऑन एडवर्टीजमेंट, वो अपना जो बजट का हिस्सा है वो ज्यादा अपनी एडवर्टीजमेंट के ऊपर, अपनी सेलिंग के ऊपर, अपनी पर्सनल सेलिंग के ऊपर, किसी भी चीज के ऊपर खर्च नहीं करते. प्रोवाइड हाई वैल्यूड, और उनकी कोशिश ये होती है कि वो अपने कस्टमर को हाई वैल्यूड सर्विसेज फराहम करें. फोर्थ नंबर पे मार्केट सेगमेंट ऑफ मार्केट, वो क्या करते हैं मार्केट के डिफरेंट सेगमेंट बना लेते हैं. जैसे पाकिस्तान के अंदर उन्होंने डिफरेंट सेगमेंट बना लिए, वो आपके ज्योग्राफिकल सेगमेंटेशन भी हो सकती है, आपकी डेमोग्राफिक सेगमेंटेशन भी हो सकती है. उसके बाद दोस्तों आखिर में जो मैंने पॉइंट लिखा है वो है लेस स्पेंड ऑन R&D. R&D से मुराद यहाँ पे रिसर्च एंड डेवलपमेंट है, कि वो अपना जो बजट का ज्यादातर हिस्सा है वो R&D के ऊपर, मतलब रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर खर्च नहीं करते, बल्कि अदर एक्टिविटीज के ऊपर, मोबाइल की क्वालिटी इंप्रूव करने के ऊपर, मोबाइल का न्यू मॉडल बनाने के ऊपर या दूसरे अखराज ज्यादा करते हैं, और अपनी जो स्पेंडिंग है वो R&D के ऊपर कम करते हैं. तो दोस्तों ये मैंने आप लोगों से 5 जो है उसकी करैक्टरिस्टिक शेयर की है मार्केट नेचर की. इसमें से आप चाहें तो हमने सिर्फ 3 लिखनी है, आप इसमें से जो मर्जी 3 लिखें, फिर आगे आपने उसकी डिटेल भी लिखनी है. जरूरी नहीं है कि आप सिर्फ इन्हीं के ऊपर फोकस करें, आप अपनी भी कोई करैक्टरिस्टिक जो है जो मार्केट नेचर से रिलेटेड हो उसमें ऐड कर सकते हैं बाय रीडिंग द डेफिनेशन ऑफ द मार्केट नेचर इन द हैंडआउट्स एज वेल एज द रिकमेंडेड बुक, जो आपकी रिकमेंडेड बुक है उसके हिसाब से. दोस्तों ये थी हमारी असाइनमेंट MKT501 मार्केटिंग मैनेजमेंट की. मुझे उम्मीद है आप लोगों को आइडिया मिल गया होगा कि आपने असाइनमेंट कैसे बनानी है. एंड के ऊपर मेरी फिर वही गुजारिश है कि आप ओपन कीजिए www.youtube.com/teachersonlineforyou. वहां पे जाइए, वहां पे आपको CF101, MGT101, CF201, MGT201, HTML और बहुत सारे सब्जेक्ट्स के लेक्चर अवेलेबल हैं. आप उनसे भी फायदा उठाएं, मेरे उस चैनल को भी सब्सक्राइब करें, और जैसे आपने मुझे VSSS में प्रमोट किया वैसे ही वहां पे भी प्रमोट करें बाय वॉचिंग द मोर एंड मोर वीडियोस. आप अपने दोस्तों से भी शेयर करें. दोस्तों मिलते हैं हम अगली किसी असाइनमेंट सॉल्यूशन के साथ या GDP सॉल्यूशन के साथ. तो उस वक्त तक के लिए मोहसिन भाई को इजाजत दीजिए. थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़.